सर क्या कहना चाह रहे हो? संडे पीढ़ी आई हूँ कितने? अच्छा, क्या नाम है साहब आपका? हाँ, कहाँ के हो सर? साहब आपने कहाँ जॉब किया? किया ना सर, यहाँ एवरेस्ट में करके आया हूँ और तो काफ़ी जगह भी किया है यहाँ। तो कितने साल का एक्सपीरियंस है? मैंने क्या बताऊँ आपको, 33 साल तो हो गए होंगे। 30-35 साल। तो काफ़ी नॉलेज होगा आपको तंदूर के बारे में तो। नहीं इतना नहीं, जितना घूमो जितना और अच्छा है कुछ सीखने को मिला।